इसका जो आई कार्ड है, आई कार्ड ये बनाया, सब करके बनाया। तरह से चोरी करना शुरू कर दिया, अपराध करने लगे। ये कुछ दिन से ऐसी सूचना प्राप्त हो रही थी कि वर्दी पहन करके एक व्यक्ति के द्वारा जो है स्टेशनों पे चोरी की जा रही है। इस सूचना पर आरपीएफ और जीआरपी की टीम गठित की गई थी, जिसमें जीआरपी के सादे कपड़ों में और वर्दी वाले कुछ सिपाहियों को, तेज़ तर्रार सिपाहियों को लगाया गया था और इनके द्वारा जो है इस तरह के जो संदिग्ध व्यक्ति था उस पर नज़र रखी जा रही थी। आज इस व्यक्ति को सर्कुलेटिंग एरिया में पीपल के पेड़ के पास से चोरी के काफ़ी सामान के साथ पकड़ा गया है। किस तरीके से ये घटना को अंजाम देता था, कैसे बेवकूफ़ बना? ये पुलिस की वर्दी, इसने सिपाही की एक वर्दी बनवा ली थी और उसी वर्दी को पहन करके ये सर्कुलेटिंग एरिया, प्लेटफार्म और जगहों पर घूमता था और घूम करके सामान उठा लेता था और उठा करके ले करके उसको चला जाता था। तो ठगी के भी कुछ मामले सामने आए, हरदब में लेकर के, पुलिस की वर्दी के हरदब में लेकर के कुछ ऐसी घटनाएं भी इसके सामने आई। इससे पूछताछ में इसने ये बताया कि ये वर्दी इसने बनवाई और वर्दी बनवाने के बाद ये चाय की दुकान पर गया और वहाँ इसने चाय पी तो चाय वाले ने इससे पैसा नहीं लिया। इसके बाद ये फल की दुकान पे गया और होटलों में जा कर के खाना वाना खाता था, तो होटल वाले और चाय वाले और फल वाले इससे पैसा नहीं लेते थे, तो उससे इसको लगा कि ये तो बहुत अच्छा है। उसके बाद इसने स्टेशनों पर प्लेटफार्म पे आकर के चोरी करना शुरू किया। उसमें भी इसको कोई बोलता रोकता टोकना नहीं था, ये आसानी से चोरी कर लेता था। तो इसने इसको फिर अपना लिया और वर्दी पहन करके पुलिस की छवि खराब करके ये जो है चोरी की घटना करता था। क्या क्या बरामद हुआ? इसके पास से चोरी का लैपटॉप और एप्पल का आईपैड और उसके अलावा मोबाइल और 8,000 रुपये, घड़ी और पिट्ठू बैग और जो यात्रियों के अन्य जो चोरी हुए थे सामान वो सब बरामद हुए हैं। पूर्व की घटना में भी ये शामिल रहा है? हाँ, ये पूर्व में औराई थाने से ये चोरी के मुकदमे में जेल गया था, जहाँ से इसको सज़ा हुई थी और 2 साल 8 महीने बाद 8/11/23 को ये जेल से छूटा और इसने पुनः वर्दी पहन करके अपराध करना शुरू कर दिया। जो येलो नंबर और बाकी और आई कार्ड्स हैं पुलिस के, क्या वो फर्जी हैं या किसी के चुराए हुए हैं? नहीं, वो फर्जी हैं। अभी प्रथम दृष्टया तो वो फर्जी ही प्रतीत हो रहे हैं। हम लोग इसकी जांच कर रहे हैं, आगे फिर जो भी होगा उस पर कार्रवाई की जाएगी। और जो इसने ये फर्जी ढंग से ये पेपर और ये आई कार्ड और नेम प्लेट तैयार किया है, उसके लिए भी संबंधित धाराओं में इसके विरुद्ध अभियोग पंजीकृत किया गया है। सर, कुछ जानकारी हो पाई कि जो चोरी की सामग्री थी उसको कहाँ बेचते थे या फिर रखते थे अपने पास? भी कोई नहीं, इसका कोई गिरोह तो नहीं है। ये बेसिकली रहने वाला गाजियाबाद का है और नगवा में किराए का मकान लेकर के ये रहता था। इस तरीके की जो भी चोरी के सामान होते थे वो इनको बेच दिया करता था। यहाँ बनारस में तो इसके बेचने का कोई अड्डा नहीं मिला है, लेकिन बाहर जहाँ पर भी जो सूचना मिली है उस पर हमारी टीमें जा रही हैं और आगे हम उस पर कार्रवाई करेंगे। ये तुम कहाँ से बनवाए? कौन साहब? साहब दे दिए तुमने? तुमको वर्दी साहब दे दिए और तुम्हारा फोटो भी लगा हुआ है, मोहर लगी हुई है, तो ये कहाँ से तुम पा गया? साहब कहाँ के रहने वाले हैं जो दिएगा? ये कौन है जो बैग उठा करके लेकर के जा रहा है? ये कौन है?